أيامك كالنور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء أيامك كالنور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى فيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وقال الله تعالى ونحن أقرب إليه من حبل الوريد وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم دینی بھائیوں گزشتہ جمعہ میں ہماری گفتگو اس بات پر ہوئی تھی کہ جب دل میں نیکی کا داعیہ نیکی کا خیال آئے تو فوراً انسان کو وہ نیکی کا کام کر گزرنا چاہیے اس کو کل کے اوپر نہیں ٹالنا چاہیے اس لیے کہ شیطان ہر وقت انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے جب انسان کے دل میں نیکی کا خیال آیا تو شیطان کوشش کرتا ہے کہ اس کو بھلوا دو یا اس کو وہ کام کرنے سے روک دو اس لیے کہا گیا تھا کہ نیکی کا داعیہ پیدا ہونا یہ اللہ کا مہمان ہے اس کی قدر کرنی چاہیے اور نیکی اسی وقت کر لینی چاہیے انہی نیکی کے داعیوں میں ایک چیز جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو عطا فرمائی ہے وہ ہے دعا دعا کو مومن کا ہتھیار کہا گیا ہے اور قرآن کریم کی دو آیتیں جو آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی پہلی آیت میں اللہ فرماتے ہیں اپنے نبی کو فرماتے ہیں کہ کہیے آپ اپنی امت سے کہ آپ کا رب یوں کہتا ہے کہ ادعونی تم مجھے پکارو مجھ سے دعا کرو استجب لکم میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا اللہ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی امت کے درمیان یہ اعلان کرو بتاؤ امت کو کہ اللہ سے دعا کرو اللہ فرماتا ہے کہ میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا اور اللہ اپنے بندے سے کتنا قریب ہے اس کو قرآن کی دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ تمہاری شہرت جس سے تم سانس لیتے ہو یہ رگ تمہاری گردن کے جس حصے سے ہو کر گزرتی ہیں اور وہ رگ جتنی تمہارے دل سے قریب ہیں اس سے بھی زیادہ قریب اللہ اپنے بندوں سے اس لیے اللہ نے بار بار اپنے بندوں کو اس بات کی تاکید کی کہ دعاؤں کا اہتمام زندگی کا حصہ ہونا چاہیے اور بہت ساری روایتیں ترمذی شریف میں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ان روایتوں کو جمع کیا ہے وہ تمام روایتیں میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں جس سے آپ کو دعا کی اہمیت کا اندازہ ہوگا کیونکہ کائنات جو اللہ نے بنائی ہے یہ دنیا جو اللہ نے بنائی ہے وہ اللہ اپنے نظام اپنے سسٹم اور اپنی سنت اور طریقے کے مطابق چلاتے ہیں میرے اور آپ کے کہنے سے دنیا نہیں چلتی ورنہ ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھی تو ایسی ظالم قوم کے لیے ہم بد دعا کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں اے اللہ اس کو نیست و نابود کر دے شتت شملہم ومزق جمعہم ودمر دیارہم قنوت نازلہ میں
फजर के अंदर आमतौर पर हम ये दुआ करते हैं, ए अल्लाह दुश्मन को कतो बुरीद कर दे, ए अल्लाह उनको आपस के अंदर टुकड़े टुकड़े कर दे, यानी गोया कि अल्लाह को ऑर्डर कर रहे हैं कि अल्लाह आप तमाम काम छोड़ दीजिए, हम जो कहते हैं वही करिए। इंसान अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह ने, अल्लाह का निज़ाम है कि तुम्हारे यहाँ से आमाल जैसे ही हमारे दरबार में आएंगे ऊपर से हम फैसले भी वहीं करेंगे। अच्छे आमाल भेजो, मटेरियल अच्छा होगा तो प्रोडक्ट अच्छी आएगी। आपके आमाल अगर दुरुस्त तौर पर अल्लाह के दरबार दरबार में पहुँचेंगे तो फैसले भी अल्लाह के वहाँ से ऐसे ही उतरेंगे। मैं बारहा और अक्सर कहा करता हूँ, ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर है, हज़ारों लाखों दुरूद व सलाम हो उस आका पर कि जिन्होंने अल्लाह से ये दुआ की थी कि अल्लाह मेरी उम्मत को यानी उम्मत मोहम्मदिया को एक साथ बर्बाद मत करें। गुनाहों में अगर मुब्तला हो जाए तो एक साथ मेरी उम्मत को हलाक मत करना, वरना अल्लाह तो कर चुके हैं। अल्लाह ने कौम आद को तबाह बर्बाद कर दिया, रात को सब अपने घरों में सोए हुए हैं, सुबह फजर देखना नसीब नहीं हुआ। कौम समूद को बर्बाद किया, अस्हाबुल ऐका को बर्बाद किया, कौम लूत को बर्बाद किया, कौम नूह को बर्बाद किया। अरे कई कौमें हैं, कई कौमें हैं कि रात को अपने गर्म बिस्तरों के ऊपर मीठी नींद सोए हुए हैं, सुबह देखना ही नसीब नहीं हुआ। सुबह होने से पहले फरिश्तों ने पूरी की पूरी बस्ती आसमानों के ऊपर जाकर पलट दी, पूरी पलट दी वहीं से। अल्लाह ऐसा कई बार कर चुके हैं, ये तो हमारे साथ इसलिए नहीं हो रहा है कि हजारों दुरूद व सलाम हो उस आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिन्होंने अल्लाह से ये दुआ की थी कि अल्लाह मेरी उम्मत को एक साथ बर्बाद मत कर, वरना थोड़ी देर थोड़ी देर कभी हम सब अपने अपने गिरिबान में मुंह डाल के देखें और सोचें मेरे भाइयों, क्या हमारे आमाल ऐसे हैं कि अर्श से अच्छे फैसले उतरा कर। नमाजों में कोताहियां हम में पाई जाती हैं, अल्लाह की जो इबादतें हैं हुकूकुल्लाह हैं, जो डायरेक्ट अल्लाह के हुकूक हैं वो भी हम अदा नहीं कर पाते, और हुकूकुल इबाद में कोताहियां सबसे ज़्यादा हमारे अंदर पाई जाती है। दूसरों को तकलीफ पहुंचाने का सबब और जरिया हम, पड़ोसी को सताने का जरिया और सबब हम, माँ बाप को सताना हम, बच्चों की सही परवरिश न करना, ये तमाम चीज़ें हमारे अंदर, पाकी और सफाई का एहतमाम और इंतज़ाम न करना, ये तमाम बुराइयाँ हमारे अंदर पाई जाती हैं। मुझे लगता है कि हम सही ही नहीं है कि रब्बी ज़ुलजलाल के दरबार से सही फैसले हमारे मुताल्लिक़ हों, लेकिन फिर भी वो रब बड़ा करीम है, वो बंदों की पर्सनल एक एक बात को अगर देखने पर चला जाए और उसी के मुताबिक फैसला करने पर आ जाए तो मैं और आप एक सांस लेने के मोहताज हो जाए मेरे भाई, लेकिन खुदा ऐसा नहीं करता। वो बड़ा हलीम है, हलीम हलीम उसकी सिफत है, बर्दाश्त करना, वो इतना बर्दाश्त करता है अल्लाह हो के पूरी कायनात के लोगों को बर्दाश्त करता है। हम अपनी एक नाफरमान औलाद घर में अगर आ जाए तो हम उसको बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं होते। बीवी अगर टेढ़े मुंह से बात कर ले तो हम सही तरीके से उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते, औलाद की नाफरमानी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अल्लाह तो बहुत कुछ बर्दाश्त करता है, क्यों? इसलिए कि उसकी सिफत ही हलीम है, बुर्दबारी बर्दाश्त करना। तो ये दुनिया का जो निज़ाम है मेरे भाइयों, अल्लाह ने कायनात बनाई है और उस निज़ाम को अल्लाह अपने हिसाब से चलाते। मेरे और आपके कहने से दुनिया का निज़ाम नहीं चलता। फिर इस दुनिया के निज़ाम में कभी कभी हालात इंसान के अपने मुआफिक होते हैं, कभी कभी हालात उसके मुखालिफ हो जाते हैं। कभी धूप है तो कभी छाव है, कभी खुशी है तो कभी गम है। खुदा का निज़ाम है, खुदा के निज़ाम के अंदर तब्दीलियाँ आती रहती है। खुदा ने खुद फरमाया वतिल्कल अय्याम नुदाविरुहा बैनन्नास, हम लोगों के दरमियान ये दिनों का उलट फेर करते रहते हैं, कहीं शहनाई बजती है तो कहीं मातम भी होता है। खुदा फरमाती हमारा निज़ाम, हम चलाते उस निज़ाम में। हाँ, तुम्हें तालीम इस बात की दी जाती है कि जब जब भी हालात तुम्हारे अपने मिजाज के मुआफिक हो तो उस वक्त रब का शुक्रिया अदा करो। क्यों?
अल्लाह फरमाते शुक्र करने वाले बंदे हमें बहुत पसंद हैं। इसलिए जब भी कुरान करीम में अल्लाह जन्नत की नियामतों का तस्किरा करता है ईमान वाले बंदों को जो कल कयामत के दिन मिलेगी, उनके बाद अल्लाह फौरन ये सेंटेंस ये जुमला लाते हैं कुरान में, वकलीलुम मिन इबादिय शकूर, मेरे बंदे मेरा शुक्र बहुत कम करते हैं। अल्लाह को इसी बात की शिकायत है अपने बंदों से, वकलीलुम मिन इबादिय शकूर, मेरे बंदे मेरा शुक्र बहुत कम करते हैं। तो हालात जब जब भी अपनी हाल अपनी जात के मुआफिक हो, फौरन आप अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर उसका शुक्र अदा करें, क्योंकि खुदा का वादा है कि जब जब भी आप नियामतों पर शुक्रगुजारी करोगे आपकी नियामतों में इजाफा करोगे। और जब हालात आपके मुआफिक नहीं है, मुखालिफ है, आप सोच कुछ और रहे हैं, हो कुछ और रहा है, आपको हमेशा परेशानियों का सामना है, कारोबार ठीक नहीं चल रहे, औलाद की नाफरमानियां बढ़ती जा रही हैं, कुर्ब जिवार के हालात हमारे मुआफिक नहीं हैं, तो अल्लाह फरमाते सब सब सबसे बड़ा हथियार तुम्हारे पास है, उठा लो, और वो हथियार है दुआ। और उस दुआ के बारे में कहा दुआ व मुखुल इबादत, जितनी इबादतें हैं नमाज रोजा जकात हज और उसके अलावा जितनी इबादतें अल्लाह ने बंदों के ऊपर उतारी हैं, उन तमाम इबादतों का मग़्ज़ लब लुबाब ओरिजिनल मादा जो कहा जाता है वो दुआ है। अब दुआ व मुखुल इबादत, दुआ के बारे में मैंने बताया तिर्मिज़ी शरीफ में बहुत सारी रिवायतें हैं, उसमें से चंद रिवायतें मैं आपको बताऊं। पहली रिवायत तो अभी सुनाई कि दुआ व मुखुल इबादत, दुआ जो है वो इबादतों का मकसद है, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत। दूसरी एक रिवायत है तिर्मिज़ी शरीफ में जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला के नज़दीक कोई चीज दुआ से बढ़कर नहीं, दुआ अल्लाह को बहुत प्यारी लगती है। बंदा मजबूत इंसान जब अल्लाह के सामने दो हाथ फैलाता है और आंसू बहाता है तो अल्लाह को बहुत अच्छा लगता है। इस रिवायत में तो यहां तक है, जब पहला इंसान अल्लाह ने बनाने का इरादा किया था हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, तो फरिश्तों ने आर्गुमेंट किया था, दलील की थी, कुरान करीम के पहले पारे के चौथे रुकू में इसका पूरा तज़किरा है। वो फरिश्ते अल्लाह से कह रहे कि आप क्यों बनाते हैं इंसान को, क्या जरूरत है इंसान को बनाने की, यही इंसान दुनिया में आएगा लहूलुहान करेगा, लोगों से लड़ाई झगड़ा करेगा, फसाद मचाएगा आपकी जमीन पर, आप क्यों बनाते हैं इंसान को। और जहां तक आपकी इबादत करने का सवाल है, वनहनु नुसब्बिहु बिहमदिका वनुकद्दिसु लक, हम आपकी तस्बीह बयान करते हैं, हम आपकी तकदीस और पाकी बयान करते हैं, फिर क्या जरूरत है इंसान को पैदा करने। तो अल्लाह ने उस वक्त फरिश्तों को इतना ही कहकर खामोश कर दिया था, इन्नी आलमु मा ला तालमून, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते, इसीलिए तुम बोलो खामोश हो। और आज जब यही बंदा अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है, उसकी इबादत करता है, खास तौर पर जब सजदे में होता है, तो अल्लाह फरिश्तों को बुलाकर कहते हैं देखो इसीलिए मैंने इंसान को पैदा किया, मजबूत इंसान है, इसका कारोबार भी ठीक ठाक चलता है, दुनिया में इसकी इज्जत भी है, सब कुछ है, लेकिन उसके बावजूद ये बंदा मुझे नहीं भूला है। ये जब भी अपने अल्लाह के सामने आता है तो फौरन अपनी निगाहें झुका लेता है, सजदे में चला जाता है। अल्लाह फरिश्तों की जमात में उस बंदे का तज़किरा करते हैं, तो पता चला दुआ बहुत बड़ी चीज है मेरे भाई। तो अल्लाह को दुआ से बढ़कर कोई और चीज ज्यादा पसंद नहीं। इसी तरीके से मुस्तदरक अल हाकिम एक बहुत बड़ी किताब है हदीस की, उस किताब में एक रिवायत और भी बयान की गई है कि दुआ मुसीबत और बला को उतरने से रोकती है। मुसीबत और बलाएं जब उतरने वाली होती है हमारे आमाल और हमारे करतूत की वजह से, और जब कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो दुआ करते हैं तो अल्लाह दुआओं की वजह से आने वाली मुसीबतों और हालात को रोक देते हैं। एक और रिवायत मुस्लिम शरीफ की है कि अल्लाह ताला दुआ करने वाले के साथ होता है, बंदा जब भी दुआ करता है अल्लाह को वहां मौजूद पाता है। मैंने कुरान करीम की आयत आपके सामने पढ़ी जिसमें अल्लाह फरमाते वनहनु अक्रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, आपकी शहरत ये रग जितनी आपसे करीब है उससे कहीं ज्यादा अल्लाह आपसे करीब। जब भी आप दुआ करेंगे अल्लाह को वहां मौजूद पाएंगे।
तो मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है। इसी तरीके से अल-फिरदौस की एक रिवायत है कि दुआ रहमत की चाबी, रहमत का एक खजाना अल्लाह के पास है, अगर आप उसे खोलना चाहते हैं, अल्लाह की रहमतों को अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहते हैं तो जरूरी है कि दुआओं का इंतजाम करें। दुआ अल्लाह की रहमतों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है। और कंजुल उम्माल की रिवायत है कि दुआ बलाओं को टाल देती, बलाएं आने वाली जो होती है दुआ उसको टाल देती। इसीलिए फरमाया जिसे दुआ की तौफीक मिल गई उसके लिए रहमत के दरवाजे खोल दिए गए। लेकिन दुआ के कुछ शराइत बयान किए जाते हैं। सबसे पहले तो ये कि इंसान इखलास के साथ दुआ करे, दिखावा का एहतमाम न हो, इखलास हो वो और उसका अल्लाह जानता हो, इखलास के साथ दुआ करे। और जब दुआ करे तो अपनी दुआओं में अल्लाह की तरफ सही मानों में मुतवज्जे हो। इसलिए कि हदीस में आता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गफलत के साथ, गफलत दिल के साथ की गई दुआ की तरफ अल्लाह मुतवज्जे नहीं होती। अगर आप अल्लाह की रहमतों को अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहते हैं तो जरूरी है कि दिल ध्यान के साथ, इखलास के साथ, और तीसरी चीज है यकीन, इस बात पर यकीन कि मेरी दुआ अल्लाह जरूर कबूल करें। इसलिए कि रिवायत में है अल्लाह फरमाते हैं इन्न जन्ना अब्दी दी, मैं अपने बंदे के गुमान के साथ होता, मेरे बंदे के गुमान, मेरे बंदे की थिंकिंग अपने अल्लाह के बारे में क्या है, अल्लाह फरमाते मैं उसके साथ हूं। अगर वो अपने अल्लाह के साथ नेगेटिव है हम भी नेगेटिव है, अगर वो पॉजिटिव है अल्लाह फरमाते हम भी पॉजिटिव है। आपका अपने अल्लाह के साथ सोच क्या है, मेरा अल्लाह मेरी दुआ को कबूल कर रहा है, अल्लाह फरमाते मेरा दरबार खुला है। लेकिन तुम दो चार मरतबा दुआ क्या कर ली, असरात नजर नहीं आए, फौरन कहने लगे दुआ कर कर के थक गया, दुआ ही कबूल नहीं होती। जब तुम्हारे गुमान इस बात का है कि अल्लाह मेरी दुआ को कबूल नहीं करता तो अल्लाह फरमाते हैं मैं आपके गुमान के साथ। फिर ये कि दुआ जो इंसान करता है उसके कबूलियत के बहुत सारे तरीके। सबसे पहला तरीका तो ये होता है इंसान ने जो चीज मांगी वो मिल जाती, ये दुआ के कबूलियत का पहला तरीका और रास्ता है। दूसरा ये होता है कि कभी कभी इंसान को पता नहीं चलता कि मुझे ये चीज मांगनी चाहिए कि नहीं मांगनी चाहिए, वो तो मांग लेता है अल्लाह से, लेकिन अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत प्यार करते हैं, वो जानते हैं कि ये चीज उसके मुनासिब नहीं है तो अल्लाह बदले में कोई दूसरी चीज दे देते। ये दुआ की कबूलियत का एक और जरिया हुआ। तीसरी चीज ये होती है कि इंसान दुआ मांगता है लेकिन अल्लाह उस दुआ के बदले में उस पर, उसके मुकद्दर में, उसकी तकदीर में कोई मुसीबत उसके ऊपर आने वाली होती है, इस दुआ की बदौलत उस मुसीबत को अल्लाह हटा देते। इंसान यह सोचता है मेरी मांगी हुई दुआ कबूल नहीं हुई, लेकिन उसको यह पता नहीं उसके मुकद्दर में कितनी बलाएं आने वाली थी जो अल्लाह ने हटा दी। और चौथा होता है कि उस दुआ को अल्लाह जखीरा बनाकर अपने पास महफूज रख देते हैं, जब कल कयामत के दिन उस जखीरे का सवाब अल्लाह बंदे को बताएंगे तो रिवायत में आता है कि बंदा कहेगा काश दुनिया में मेरी कोई दुआ ही कबूल न हुई होती। तो मेरे भाइयों दुआ बहुत बड़ी चीज। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का नाम आपने सुना है, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बाद बैतुल मुकद्दस जब सलेबियों के कब्जे में चला गया उसके बाद जो पहली फतह हुई वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के हाथ में हुई। बैतुल मुकद्दस फतह हो गया, फतह होने के बाद उनको पता चला कि यहूदियों और ईसाइयों ने मिलकर एक बहरी बेड़ा तैयार किया है, समुंदरी जहाज तैयार किया है और वो हर तरफ से बैतुल मुकद्दस पर हमला करना चाहते हैं। हालांकि जिस वक्त बैतुल मुकद्दस को उन्होंने फतह किया उस वक्त सबसे ज्यादा सुपर पावर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी थे, हर तरफ डंका बजा हुआ था, यहूदी डरे हुए थे उनसे, हर तरफ उनका डंका बजा हुआ था, सुपर पावर थे, लेकिन अपनी पावर पे भरोसा करके नहीं बैठ गए। जैसे ही पता चला कि बहरी बेड़ा बैतुल मुकद्दस पर हमला करने के लिए आ रहा है, अपनी फौज को बॉर्डर के ऊपर रवाना कर दिया और खुद पूरी रात बैतुल मुकद्दस में चले गए। सजदे में जाकर रो रो कर अल्लाह से दुआ की गई, अल्लाह हम कमजोर बंदे हैं, जू तू करके तेरे घर को इन बदमाशों के चुंगुल से आजाद कराया है, अब इस घर की हिफाजत करना तेरा काम।
रो रो कर दुआ करते रहे। सुबह सादिक के मौके पर जब मस्जिद से बाहर निकलने लगे, एक नूरानी शख्सियत को देखा तो फरमाया कि लाओ जाके जरा इनसे भी दुआ की गुजारिश कर लूं। और जाकर अभी कहने ही वाले थे कि वो अल्लाह के वली खुद कहने लगे, ऐ सलाहुद्दीन कुछ कहने की जरूरत नहीं है, तेरी पूरी रात के बहाए हुए आंसुओं से अल्लाह ने दुश्मनों के बेड़े को वही समुंदर के अंदर गर्क कर दिया। चुनांचे 3 दिन के बाद खबर मिली कि समुद्री जहाज पूरे के पूरे सरदरिया के अंदर डूबकर तबाह हो बर्बाद हो गए। तो दुआ मेरे भाई, जब दुआ इंसान की तकदीर बदल सकती, वरना तकदीर को कोई और चीज नहीं बदल सकती। अल्लाह ने जब कलम को पैदा किया था, जिसकी 29वें पारे में कसम खाई है, नून वल कलम वमा यस्तुरून, कलम को पैदा करने के बाद अल्लाह ने इंसानों की तकदीर को लिखने का बोला था, और उस कलम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक आने वाले तमाम इंसानों की तकदीर को लिख दिया। और जब तकदीर लिख कर वो कलम फारिग हो गया तो अल्लाह ने उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया। ठप्पा क्या था? रुफियतिल अकलाम वजफतिल कलम बिमा हुआ फी, यानी कलम ने जिसकी जो तकदीर लिख दी बस वो हो गई, उस तकदीर को कोई बदल नहीं सकता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा को ये बात बताई तो सहाबा ने कहने लगे, या रसूलल्लाह तकदीर को कोई नहीं बदल सकता। हुजूर ने फरमाया, अभी भी एक चीज है जो तकदीर को बदल सकती है और वो है दुआ। इसीलिए मेरे भाइयों, दुआओं का इहतमाम करना चाहिए। इंसान जब हर तरफ से हालात के अंदर मुब्तला हो जाता है, हालात हर किस्म के होते हैं, कभी इंसान के अपनी पर्सनल लाइफ के होते हैं, कभी कारोबार को लेकर होते हैं, कभी बीवी औलाद बीवी बच्चों को लेकर होते हैं, कभी रिश्तेदार दुनिया में है, तो हर तरह के हालात इंसान पर आते हैं, उसकी रूटीन लाइफ बनी हुई है ऐसी। लेकिन ऐसे माहौल में जब बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाता है और रोकर गिड़गिड़ाकर जब दुआ करता है तो उसको एक तरह का सेटिस्फेक्शन मिलता है, वो मुतमईन हो जाता है कि कोई तो है जो मेरा मददगार है, कोई तो है कि जिसने मुझे संभाल रखा है, कोई तो है कि जो मुझे तसल्ली दे रहा है। ये दुआ के बाद दुआ कबूल होगी जब होगी, लेकिन सबसे पहला इत्मीनान जो दिल को मिलता है वो यही होता है। इसीलिए रसूल पाक ससर ने फरमाया कि दुआ वो मुखुल इबादत, कि दुआ जो है वो तो इबादतों का मकस है। और आज हम लोग सब इन्हीं चीजों से दूर हो गए मेरे भाई। इंसान अगर मामूल बना दे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बड़ी हस्ती थी मेरे भाई, अगर वो ना होते तो अल्लाह कायनात ही ना बनाते। अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजना ना होता तो अल्लाह इस कायनात को ना बनाता। आपकी वजह से ये पूरा आलम आबाद है। लेकिन आपका मामूल क्या था? पूरी पूरी रात अल्लाह के सामने इबादतों में, सजदों में रो रो कर दुआएं कर रहे, रो रो कर। हजरत आयशा फरमाती है कि पैरों पर वर्म आ जाते थे, हुजूर के पैर मुबारक इतने बड़े बड़े हो जाते थे, इतने वर्म पैरों में आ जाते थे, लेकिन जाग कर पूरी पूरी रात अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर दुआ करते थे। जंगे बदर का मौका है, इस्लाम की पहली जंग हो रही है मेरे भाई। एक तरफ 313 सहाबा है और दूसरी तरफ हजारों का लश्कर है। 313 जो सहाबा है उनमें से 11 तलवारें हैं वो भी टूटी हुई, 10-12 नेजे हैं उसके भी हत्थे टूटे हुए, ढाल किसी के पास नहीं, घोड़ा किसी के पास नहीं, ऊंट किसी के पास नहीं। बेसरो सामानी के आलम में 313 सहाबा की जमात, और एक तरफ 1000 का मक्कतुल मुकर्रमा का लश्कर जो तमाम हथियारों के साथ लेस है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बदर के मैदान में पहुंचते हैं, मुसलमानों ने एक इलाके पर कब्जा कर लिया, पूरी जगह पानी का कुआं वगैरह के ऊपर कब्जा करने के बाद जब मुसलमान की जमात बैठ गई, सहाबा देख रहे हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर नहीं आ रहे, तमाम लोग हजरत अबू बकर सिद्दीक को जाकर पूछते हैं, कहाँ है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? पता चला कि हुजूर खेमे में, खेमे के करीब में जाकर देखा रात के इब्तदाई हिस्से में, और खेमे में जाकर देखा सुबह के इब्तदाई हिस्से में। पूरी की पूरी रात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाकर अल्लाह से ये दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ये तेरे 313 बंदे तेरी जात पर भरोसा करके इस मैदान में आए हैं, अगर ये बर्बाद हो गए तो जमीन पर कोई तेरा नाम लेने वाला नहीं रहेगा। पूरी रात अल्लाह के सामने दुआ कर रहे हैं।
जबकि चाहते तो ये भी दुआ कर सकते थे कि अल्लाह दुश्मनों को रास्ते में ही बर्बाद कर दे और मोहम्मद रसूलुल्लाह की दुआ कभी वापस ना आती। चाहते तो ये दुआ भी कर सकते थे कि अल्लाह दुश्मन को रास्ते में बर्बाद कर दे, लेकिन अपने अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाकर दुआ कर रहे हैं। उम्मत को सबक देना मकसूद है कि जब जब भी हालात में आ जाओ फौरन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाओ, क्योंकि ये तो दुनिया का निज़ाम है। हालात कभी आपके मुआफिक कभी आपके मुखालिफ होते रहेंगे, खुदा का निज़ाम है, दुनिया इसी तरीके से चलती है। रोज़ाना पांचों उंगलियां घी में नहीं रहा करती मेरे भाइयों, कभी कभी दीन अपने मुआफिक भी होते हैं कभी मुखालिफ भी होते हैं। हर क्रिकेटर अपने मैदान में और खेल के अंदर हर मरतबा सेंचुरी नहीं मारा करते, हर मरतबा हर दिन आप चाहो वही हो। आप सुबह दुकान खोलो और शाम को वापस जाओ तो आपका बटवा और आपका गल्ला रोजाना भरा हुआ आपको मिले, तो फिर आप कभी रब को याद ही नहीं करोगे। खुदा का निज़ाम है, उतार चढ़ाव ये दुनिया का निज़ाम है। वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनल नास, हम दिनों का उलटफेर इंसानों के बीच में करते रहते हैं। तो उसी वक्त जब हालात आपके मुआफिक हो खूब अल्लाह का शुक्र अदा करो, जब हालात आपके मुखालिफ हो आप अपने आप को हालात में गिरा हुआ देखो फौरन उस अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाओ। कसम खुदाए पाक की जिस वक्त दो रकात सही मानों में सलातुल हाजा पढ़कर उस रब के सामने अपने पछतावे और नदामत के दो आंसू बहाओगे, सबसे पहला आपके दिल को सुकून मिलेगा। दुआ कबूल होगी जब होगी, लेकिन आपको दिल को सुकून मिलेगा कि कोई दुनिया की ताकत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि मेरे पास मेरा अल्लाह। इसीलिए दुआ जिंदगी का एक हिस्सा होना चाहिए मेरे भाई, जिंदगी का हिस्सा। हर नमाज के बाद शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने तो लिखा है कि हर नमाज के बाद अल्लाह एक दुआ को कबूल करते। हमारा मामूल क्या है, नमाज पढ़ने आते भी हैं, नमाज भी इतनी जल्दी पढ़ते हैं और फौरन इसलिए पढ़ते हैं जल्दी जल्दी कि जाके कोई और एक गुनाह करना है। यह हमारी इबादतों का हाल है। इसीलिए जब आए नमाज वगैरह के लिए तो सुकून के साथ आए, सुकून के साथ नमाज पढ़े। फराइज हम आपको ये नहीं कहते कि भाई नवाफिल कसरत के साथ पढ़ते रहे, जितनी अल्लाह आपको तौफीक दे, लेकिन हर नमाज के बाद 5 मिनट कम अज कम अपने रब के सामने दुआओं का इस्तेमाल जरूर करें। अपने कारोबार को मांगे, कारोबार में बरकत को मांगे, जो भी हालात से आपको सामना है वो तमाम हालात की दुआ आप उन नमाजों के बाद करने का एहतमाम करें। नया कारोबार शुरू कर रहे उस वक्त ये दुआ करें, कारोबार में बरकत चाहते हैं, लॉस जा रहा है उसके बारे में दुआ करें, जिस हिसाब से आप दुआ करना चाहें दुआ का एहतमाम करें, जिंदगी के अंदर आप उसकी बरकत को महसूस करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह कहने सुनने से ज्यादा हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। इसलिए कि बंदा जब टूट जाता है ना तो एक ही सहारा अल्लाह का रहता है, एक ही सहारा अल्लाह का रहता है और कोई दुनिया का सहारा नहीं रहता। औलाद भी आपको दफनाने के बाद एक हफ्ते में भूल जाती, औलाद को भी टाइम कहाँ है, मशगूली लाइफ, बिजी लाइफ, बिजी लाइफ ऐसी है कि औलाद को टाइम नहीं है बाप की कब्र के ऊपर जाकर फातिहा पढ़ने में। इसीलिए जब टूट जाते हैं हर तरफ से तो एक अल्लाह सहारा होता है, उसी की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। नजीर अकबर आबादी ने बहुत अच्छा शेर इसके बारे में कहा है कि खिलौना तोड़ देता था जब मैं छोटा सा बच्चा था, मेरे रोने पे मेरी माँ खिलौना जोड़ देती थी। यही होता है ना, बच्चा जब रोता है खिलौने के टूटने की वजह से टॉइस वगैरह, तो माँ उस टॉइस को जोड़ देती है ताकि बच्चा खुश हो जाए। कि खिलौना तोड़ देता था मैं जब छोटा सा बच्चा था, मेरे रोने पे मेरी माँ खिलौने जोड़ देती थी। सुना है माँ से भी बढ़कर तुझे उल्फत है बंदों से, अल्लाह 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है अपने बंदों से। सुना है माँ से भी बढ़कर तुझे उल्फत है बंदों से, तू मुझको जोड़ दे या रब मैं खुद को तोड़ बैठा हूँ। हम लोगों का आलम ही हो गया है अल्लाह से यही कहे, अल्लाह तू मुझे जोड़ दे मैं खुद को तोड़ बैठा हूँ। अल्लाह कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम व अला आलिही व असहाबी अजमाईन बिरहमतिक या अर्हमर राहिमीन।